हेलो एवरीवन, बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के थर्ड ट्राइमेस्टर में आपको सांस लेने में प्रॉब्लम क्यों होती है और आप इससे कैसे राहत पा सकते हैं। देखिए, थर्ड ट्राइमेस्टर में आपके बच्चे का ग्रोथ और डेवलपमेंट पूरा हो चुका होता है, जिससे कि आपके बच्चे का जो प्रेशर है आपके लंग्स पर पड़ता है, आपको इस वजह से सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। अब बात करेंगे कि इससे आप राहत कैसे पा सकते हैं। नंबर 1 है कि आप जब भी सोएं लेफ़्ट साइड ही सोएं, इससे आपके बच्चे को भी घूमने में स्पेस मिलेगा और आपको सांस लेने में ईजी होगा। नंबर 2, आप जब भी सोएं पिल्लो लगा कर सोएं। नंबर 3, आप ब्रीथिंग एक्सरसाइज ज़रूर करें। नंबर 4, आप वॉकिंग भी 30 मिनट सुबह और 30 मिनट शाम ज़रूर करें। इसके बाद भी अगर आपको ब्रीथ लेने में प्रॉब्लम हो रही है तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।